हे गाइस, गुड मॉर्निंग। बहुत दिनों बाद आप सबसे मिल रहे हैं क्योंकि आज है बहुत ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट डे ऑफ माय लाइफ। आज का दिन मेरे लिए बहुत ख़ास है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना आज कैमरा उठाया जाए और व्लॉग बनाया जाए। आइए कबीर से भी मिलिए। गुड मॉर्निंग कर दो कबीर। गुड मॉर्निंग। हम लोग जस्ट अभी उठे हैं और लिया है कैमरा हाथ में और आप सबसे बातें करने लग गई हूँ डायरेक्टली। मेहंदी देख के तो अंदाज़ा लगा सकते हो कि कुछ खास होगा, तभी मेहंदी भी लगाई हुई है। यहाँ पे आओ, हम बात करते हैं यूट्यूब फैमिली से। यहाँ पे आओ। मेहंदी कैसे लगाते हैं? तो जाती हूँ, फ्रेश होती हूँ। फ्रेश होने के बाद क्या नाश्ता बनाती हूँ वो आपको दिखाते हैं और आज क्या स्पेशल होने वाला है, हमारे ब्लॉग में बने रहिए। और ये कबीर देखो रोई की एक्टिंग करते हुए। सुबह सुबह ये दोनों को यही काम है, दोनों एक दूसरे की खिंचाई करते रहते हैं ना। रोई भाई आपको सता रहा है ना? तो गाइज़ मैं हो गई हूँ नहा धो के फ्रेश और कबीर को भी नहला दिया है ना कबीर? कबीर अभी दूध भी पी रहा है और बनाने जा रही हूँ नाश्ता। और एक वॉशरूम में है पापा, एक वॉशरूम में है रोहित, दोनों भी गए हैं नहाने के लिए और मैं जा रही हूँ नाश्ता बनाने के लिए। और ये यहाँ पे हमारे रूही भी सो रही है। रूही को भी अभी थोड़े टाइम में नाश्ता करने के बाद नहला दूँगी। चलो चलते हैं नाश्ता बनाने के लिए। यहाँ पे मैंने चाय बना दी है, दूध उबाल दिया है। मम्मा मैगी बनाओ ना। अच्छा, कबीर की फरमाइश आई है कि मम्मा मैगी बनाओ ना। मैं ज़्यादातर उसको मैगी खिलाती नहीं हूँ, वीक में एक बार कभी कभार खा लेता है। मैगी खा जाओ। देखो बच्चा क्या बोल रहा है, क्या बोल रहे हो? कच्चा मैगी खा जाओ। कच्चा मैगी खाता हूँ बोल रहा है, उसको कच्ची मैगी बहुत पसंद है। तो चलो अभी थोड़े टाइम में मैं जा रही हूँ, मुझे नीचे भी जाना है, कुछ अर्जेंट काम है वो करने हैं। तो बने रहिए ब्लॉग में। काफ़ी टाइम से चल रहा था कि ब्लॉग बनाओ। एक मेमोरीज़ के लिए मैंने आज कैमरा उठाया है एंड व्लॉग बनाने लग गई हूँ। गाइज़ आज का दिन बहुत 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 ज़्यादा स्पेशल है मेरे लिए। इसका वेट मैं काफ़ी टाइम से कर रही थी और आज वो सच में टाइम आ गया। ऊपर वाले पे मेरा भरोसा था, मेरे श्री जी महाराज पे, मेरे गणपति बप्पा पे, कि मेरा हो गया। तो चलो अभी पापा भी आ गए हैं नहा के। ये गणपति बप्पा मोरिया। पापा गुड मॉर्निंग करा। गुड मॉर्निंग। दिसत नाही आहे इथे कॅमेरामध्ये। गुड मॉर्निंग। तो पापा की भी गुड मॉर्निंग हो गई है। तो चलो फटफट जाती हूँ, नाश्ता बनाती हूँ और नाश्ता बनाने के बाद मिलती हूँ आपसे। ये रॉय का बटन टूट गया है तो ससुर जी बटन सीके दे रहे हैं और जनाब यहाँ पे खड़े रह के देख रहे हैं। जमाई राजा की फुल सेवा चल रही है यहाँ पे। सूट मेरा देखो, ये बूट मेरा देखो। ये देखो हमारे पापा एकदम रेडी हो गए। रेडी झाले हो पापा? वीडियो बोला बिंदास। कबीर भी रेडी है, अभी रेडी हो गया। पापा भी मेरे रेडी है। तो फाइनली गाइस अभी निकल रहे हैं जो चीज़ के लिए जा रहे हैं। सुबह से बता रही हूँ कि बहुत एक्साइटेड हूँ, बहुत नर्वस भी हूँ और बहुत टाइम से इंतज़ार था वो चीज़ का। तो
फाइनली अभी वो चीज़ के लिए जा रही हूँ। और ये आज का लुक मेरा ऐसा है, मैंने ये साड़ी पहनी है। आज हमने ब्लैक थीम रखी थी, फैमिली थीम, ब्लैक थीम। मेरी रूई को देख लो वहाँ पे, रूई भी मेरी एकदम ब्लैक में है। कबीर ब्लैक में नहीं है बिकॉज उसने सुबह सुबह ही अपनी ब्लैक टी शर्ट खराब कर दी, नई वाली टी शर्ट खराब कर दी। तो अभी दूसरी बाहर शॉप से ले लेंगे, रास्ते में ही मॉल आ जाएगा, है ना। जहाँ जा रहे भाई रास्ते में मॉल आ जाएगा तो वहाँ से ले लेंगे आपके लिए, ठीक है। और रॉय ने भी ब्लैक पहना है, ठीक है। तो चलो चल के मिलते हैं फटाक से आपको लोकेशन पे, तब तक। तो फाइनली हम आ चुके हैं लोकेशन पे, बस थोड़ा वेट करिए, फिर आपको बताते हैं कि हम किस चीज़ के लिए आए हैं। हाँ हाँ, मैं गाड़ी का मालिक हूँ। एक सेकंड बोल, मैं गाड़ी का मालिक हूँ। बोल, मैं रुक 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 प्लीज, गाड़ी का मालिक जोर से बोल। 3 गो। फायनली या माणसामुळे या माणसामुळे आम्हाला आमची ड्रीम कार भेटली आहे। आणि संकेत, खरंच तुझं खूप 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 थँक्स की तू आमच्या गाडीसाठी खूप एफर्ट लावले, खरंच। चला कबीर पापा ना मैं साइड में जाता रहूँ। माच करतो डॉन फक्त माच तुमच्या फ्युचरचे प्लॅनिंग मी आज करतो स्वतःची मेहनत स्वतःवर नाच करतो डॉन करोडो काळजांवर राज करतो हा तो चलो अभी हम चले अपनी गाड़ी लेकर।
मध्ये आमच्या बसलोय है ना पप्पा. हो. हे मेरे पप्पा अँड सासरे बुवा. कसं वाटतंय आपली हक्काची गाडी. मेरे पापा हमेशा ड्यूटी पे रहते कबीर के साथ. बाजा बजाओ. हमारे पापा बोल रहे बाजा बजाओ बाजा. रॉक म्यूजिक तो बजाओ. तो बोलो कितना बार. हाँ वही. और रॉय की तरफ से भी 2 गांधी 2 गांधी. 2 500 और पापा जा रहे हैं आज विक्रोली. आता मी चाललो विक्रोळीला. आता ते माझी लाडकी सून त्या गाडी घेतली त्याबद्दल अभिनंदन. थैंक यू. पापा का बोलने का मतलब ये है गाइस कि हमारे कार वाले चैनल को कार वाले ब्लॉग को लाइक करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब करो. ज्यादा से ज्यादा शेयर करो. अभी पापा जा रहे विक्रोली. पापा को रुका के रखा था. पापा को सरप्राइज दिया हमने. ये जो कार लिया पापा के लिए फुल सरप्राइज था. पापा को कुछ भी नहीं पता था ना पापा. ओके ओके ओके.